बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वाले व्यूवर्स को वार्म वेलकम। जहाँ रहें खुश रहिए, आबाद रहिए। चलिए आज आपके साथ चाइनीज़ सूप की आसान मगर टेस्टी किस्म की रेसिपी शेयर करते हैं। चलिए जी, चाइनीज़ सूप बनाने की रेसिपी शुरू करते हैं। देखिए, चमकती हुई देश की में अपना पानी डालते हैं। मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं भांडे बड़े अच्छे धोती हूँ। चलिए जी, ये देखिए जी, ये 500 ग्राम मैंने पानी लिया है। मैं आपको सही मेजरमेंट बताती हूँ। दोबारा से इसमें 500 ग्राम डालेंगे तो ये 1 किलो का सूप हमारे पास होगा। ये देखिए, आधा किलो मैंने पहले डाला है, आधा किलो मैं अब डालती हूँ। 400 ग्राम इसमें हम चिकन डालेंगे और इसे गला कर मैं श्रेडिड कर लूँगी। फिर हम सूप की रेसिपी शुरू करेंगे। थोड़ा सा नमक, क्योंकि सॉसेज में भी नमक होता है। चलिए जी, यखनी हमारी तैयार है। ये देखिए, चिकन को मैंने श्रेडिड कर लिया था, ये डालते हैं। थोड़े से 1 टेबलस्पून कॉर्न है, ये डालते हैं। ये जैलोपिनो है, ग्रीन और रेड वाली, इससे इसका टेस्ट बड़ा अच्छा आता है, ये डालते हैं। थोड़ी सी 1 टीस्पून काली मिर्च, 1 टीस्पून सिरका और 1 टेबलस्पून सोया सॉस। इन सब चीज़ों को डालकर तकरीबन 1 मिनट तक पकाएंगे ताकि सबका फ्लेवर अच्छी तरह से इन्हेंस हो जाए। फिर इसमें कॉर्नफ्लोर डालते हैं। देखिए जी, 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर है। पानी मिक्स करके इसे तैयार कर लेते हैं। जितनी हमें ज़रूरत होगी हम सूप में आहिस्ता आहिस्ता डालते जाएंगे। देखिए जी, इसे पकते 1 मिनट हो गया है। हाफ टी स्पून साल्ट डालेंगे, क्योंकि सोया सॉस में भी साल्ट होता है। थोड़े से जैलोपिनो डालिए, उसमें भी होता है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके कॉर्नफ्लोर डालेंगे और साथ हिलाते जाएंगे ताकि ये नीचे ना लग जाए। 3 टेबलस्पून डाला मैंने पहले, फिर अगर और ज़रूरत होगी तो देखते हैं। इतना ही काफ़ी है। इतना ही काफ़ी, क्योंकि अभी इसमें अंडा भी डलेगा। अब हमने एक अंडा लिया है, इसे हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और एकदम से नहीं हिलाएंगे। तकरीबन इसे 30 सेकंड तक ऐसे ही रहने देंगे। चलिए, 30 सेकंड हो गए। थोड़ा सा इसे हिलाते हैं। माशाल्लाह से देखिए, इसकी लुक ज़रा देखिए कितनी अच्छी आई है। मैं नमक भी टेस्ट करके आपको बता देती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि किलो के हिसाब से मैंने कितनी कितनी चीज़ें इसमें ऐड की हैं। सही है, नमक भी सही है। थोड़ा सा ग्रीन प्याज। चलिए जी, सूप हमारा रेडी है। मेरी रेसिपी को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब किया कीजिए। देखिए जी, सूप हमारा रेडी है। इसकी ज़रा लुक देखिए। मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव में शेयर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए, फीडबैक दीजिए। खाइए, पिए, मुस्कुराइए। अल्लाह निगहबान।